हेलो स्टूडेंट्स, मैं देवराज आर्य आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने चैनल इंग्लिश विद देवराज आर्य में। अब तक हमने क्लास 10th की इंग्लिश में लेसन 4 कंप्लीट कर लिए हैं और आज हम पढ़ने वाले हैं लेसन 5। स्नीज स्नीज का अर्थ होता है छींक। ठीक है, तो आप यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सबसे पहले से सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अंत तक देखिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। तो स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। द स्नीज, स्नीज का अर्थ होता है छींक। सभी को आती है छींक, है ना। और छींक जब आती है तो व्यक्ति कैसा फील करता है आपको पता ही है। यानी व्यक्ति कैसा हो जाता है, नर्वस हो जाता है ना। अपने आसपास देखता है, रुमाल लगाता है, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि वहाँ शर्मिंदा हो जाता है। शर्मिंदा हो जाता है यानी कि उसे पता ही नहीं रहता है और वो ऐसी जगह पे, सार्वजनिक स्थान पे छींक देता है। तो उसे बाद में बहुत ही गिल्टी फील होता है। ऐसा होता है कि उसने कोई अभद्र व्यवहार कर दिया। इसी प्रकार का एक हमारा कैरेक्टर है जिसका नाम है इवान चरवाइकॉफ, है ना। देखिए ध्यान से, नाम है उसका, हमारे पात्र का, इवान चरवाइकॉफ। द स्नेज हम पढ़ते हैं। One beautiful evening, Ivan Chervakov, a minor official, was sitting in the opera house watching a famous opera. एक सुनहरी शाम को क्या होता है, इवान चरवाइकॉफ जो कि एक छोटा सा एक अधिकारी है, वह एक ओपेरा हाउस में, ओपेरा हाउस का अर्थ ये होता है जैसे अपने यहाँ पर भारत में थिएटर होते हैं, सिनेमा घर होते हैं, उसी प्रकार जो फॉरेन कंट्रीज हैं उनमें एक ओपेरा हाउस होता है जहाँ पर नाटक यानी कि रंगमंच, उस पे कुछ कलाकार अपनी प्रस्तुति देते हैं, उनको लोग देखने के लिए जाते हैं। तो वो व्यक्ति भी जो है फेमस ओपेरा में, ओपेरा का अर्थ होता है जिस जगह पर नाटक होता है, नाटक गृह जिसको कहते हैं, वहां पर एक नाटक देख रहा था। ओके, एज ही सैट देयर ही फेल्ट एक्सट्रीमली रिलैक्स्ड एंड हैप्पी। और जैसे वहां पर बैठा बैठा वो बिल्कुल क्या कर रहा था, आनंदित था, खुश था और रिलैक्स था, आराम से नाटक देख रहा था। बट सडनली हिज फेस ग्रू wrinkled। तभी अचानक क्या होता है, उसका फेस में सलवटें आती है। जैसे किसी को छींक आती है तो पहले चेहरा कैसा हो जाता है, यानी सलवटें पड़ना शुरू हो जाता है। हिज आईज रोल्ड, उसकी आंखें ऊपर नीचे होने लगती है। एंड ही हेल्ड हिज ब्रेथ, और वो क्या करता है, अपनी सांसों को थामता है। ही टुक ऑफ हिज ग्लासेस, अपना चश्मा उतारता है। बेंट फॉरवर्ड एंड हाचू ही स्नीज्ड, आगे झुकता है और एकदम से छींक देता है। यानी यहाँ पर पूरा जो है आपके सामने प्रस्तुत किया है चित्रण कि एक छींक व्यक्ति को आती है तो क्या क्या होता है। उसके चेहरे पे सलवटें हो जाती है, उसकी आंखें गोल गोल घूमने लगती, ऊपर नीचे होने लगती है। और जो भी वो कुछ सामान रहता है उसके हाथ में, उसको संभालता है, उसकी आंखों के ऊपर चश्मा था उसको संभालता है और एकदम से छींक देता है। नाउ स्नेजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड टू एनीवन। अब स्नेजिंग किसी के द्वारा रुक तो नहीं सकती है ना, छींक को रोक नहीं सकता है। पीजेंट्स, पीजेंट्स यानी क्या होता है सभी को पता है, पीजेंट्स यानी किसान, किसान छींकते हैं। एंड चीफ्स ऑफ ऑफिस, पुलिस स्नीज, और जो अधिकारी होते हैं पुलिस के बड़े बड़े वो भी छींकते हैं। एंड इवन पॉलिटिशियंस स्नीज, और यहाँ तक कि राजनेता भी छींकते हैं। एवरीवन स्नीज, है ना, हर कोई छींकता है, सभी को छींक आती है। नेचुरली चरवाइकफ डिड नॉट फील एम्ब्रेस्ड एट व्हाट ही हैड डन। स्वाभाविक रूप से चरवाइकफ को कोई शर्मिंदगी नहीं थी कि वो छींक दिया, यानी छींकते हैं सभी, आम बात है, उसको कोई अफसोस नहीं था कि मैं यहाँ पे सभी के सामने छींक दिया। He wiped his nose with his handkerchief and glanced about him politely to make sure that he had not disturbed anyone by his sneezing. वो क्या करता है, वाइप्ड हिज नोज यानी अपने रुमाल से नाक पोंछता है, नाक साफ करता है, और आसपास देखता है बड़ी विनम्रता के साथ कि क्या मेरी छींक के कारण कोई डिस्टर्ब तो नहीं हुआ है, किसी को कोई परेशानी तो नहीं है। And then he felt deeply ashamed. He saw that an old man who was sitting in front of him was painfully wiping his bald spot. ध्यान से सुनना ये शब्द, bald spot, इसके लिए हमको ये पूरा पिक्चर लाना पड़ा है। क्या होता है कि उसको तभी अचानक बहुत ज्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है जब वो क्या देखता है, उसने क्या देखा कि एक ओल्ड मैन, एक बूढ़ा व्यक्ति उसके सामने की लाइन में बैठा था। वो पेनफुली वाइपिंग हिज बॉल्ड स्पॉट, बुरी तरह से, बड़ी पीड़ा से अपने जो गंजे सिर को पोंछ रहा था। द बेक ऑफ हिज नेक विथ हिज ग्लव एंड मटरिंग समथिंग,
और क्या कर रहा था, अपने नाक को भी अपने ग्लव्स से पोंछ रहा था और साथ में कुछ मटरिंग कर रहा था। मटरिंग यानी कुछ बड़बड़ा रहा था। ठीक है, समझ में आया? यानी उसको शर्मिंदगी तो नहीं हुई, सब पहले तो वो सीखा कि मेरे छींक से कोई परेशानी नहीं हुई, लेकिन बाद में उसको शर्मिंदगी तब हुई जब उसने देखा कि सामने वाली लाइन में एक बूढ़ा व्यक्ति बैठा है, कैसे सिर वाला, गंजे सिर वाला, और वो अपने सिर को रुमाल से पोंछ रहा है और नाक को पोंछ रहा है और साथ में कुछ बड़बड़ा रहा है। यानी कि वो उसकी छींक से शायद हो सकता है कि उसको कोई परेशानी हुई होगी। अब आगे बढ़ते हैं। ही वॉज चरवाइक ऑफ रिकॉग्नाइज्ड जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे। अब वो कौन था? चरवाइक ऑफ ने रिकॉग्नाइज किया है ना, उस पहचाना उन व्यक्ति को, और वो व्यक्ति कौन थे? जनरल ब्रिजलॉफ थे, जो कि हाईवे डिपार्टमेंट के अधिकारी थे, बड़े अधिकारी थे। अब आई स्नीज्ड ऑन हिम, थॉट चरवाइक ऑफ। चरवाइक ऑफ ने सोचा कि यार मैं तो इनके ऊपर छींक दिया। ही इज नॉट माई चीफ, यह मेरे बड़े अधिकारी तो नहीं है, बट स्टिल इट इज awkward, आई मस्ट अपोलोजाइज, लेकिन फिर भी यह असभ्य है, यानी कि अजीब चीज है, मुझे माफी मांगनी चाहिए। अपोलोजाइज यानी माफी मांगना, awkward यानी कि अजीब। तो चरवाई कफ क्लियर्ड हिज थ्रोट, चरवाई कफ ने क्या किया, अपने गले को साफ किया। शिफ्टेड हिमसेल्फ फॉरवर्ड, अपने आप को आगे किया, मतलब उनकी कुर्सी के पास गया। एंड विस्पर्ड इन द जनरल्स ईयर, और क्या किया, जनरल के कानों में धीरे से कुछ बोला। क्या बोला? आई बेग माई आई बेग यूर पार्डन यूर एक्सीलेंसी, स्नीज्ड ऑन यू आई एक्सीडेंटली। यानी क्या कहा? आई बेग यूर पार्डन, मुझे माफ कर दीजिए, यूर एक्सीलेंसी महामहिम, स्नीज्ड ऑन यू, मैं आपके ऊपर छींक दिया, ये एक्सीडेंटली हो गया, यानी कि अनजाने में हो गया। तो जनरल जो ब्रिजलाव थे उन्होंने कहा कि नेवर माइंड, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। फॉर हेवन सैक एक्सक्यूज मी, आई डिड नॉट मीन टू। लेकिन जो अपना चरवाई का था उसने फिर कहा कि भगवान के लिए मुझे माफ कर दीजिए, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। Oh, sit down, please. Let me listen to what is being said. तो जनरल ब्रिजलॉफ ने कहा कि चुपचाप बैठ जाओ, मुझे सुनने दो क्या हो रहा है नाटक में। यानी वो ज्यादा माइंड नहीं कर रहे थे इस बात को कि चलो ठीक है, कोई बात नहीं, सीख दिए तो सीख दिए। लेकिन जो अपना चरवाई काफ था वो बहुत ही ज्यादा शर्मिंदा हो रहा था। अब आगे क्या होता है? चरवाई काफ वाज टेरिबली कंफ्यूज्ड। चरवाई काफ जो था वो बहुत बुरी तरह से क्या था? कंफ्यूज्ड था, भयभीत था, है ना, असमंजस में था। ही स्माइल्ड इडियटिकली। इडियटकली का अर्थ होता है मूर्खतापूर्ण, जैसे इडियट बोलते हैं ना, इडियट यानी मूर्ख, और इडियटिकली यानी मूर्खतापूर्ण, वह मूर्खतापूर्ण मुस्कुराया। एंड बिगेन वाचिंग द ओपेरा अगेन, और फिर से ओपेरा यानी नाटक देखने शुरू कर दिया। ही लुक्ड एट द स्टेज, वह किसकी तरफ देख रहा था? स्टेज की तरफ देख रहा था। बट नो लॉन्गर फेल्ट हैप्पी, लेकिन उसे वहां पर खुशी नहीं मिल रही थी। क्यों? क्योंकि उसका दिमाग कहाँ पे अटका हुआ था? उस छींक पे अटका हुआ था। एंजाइटी वाज बिगेनिंग टू ट्रबल्ड हिम, जो चिंता थी वो उसे परेशान कर रही थी, जो दुविधा थी उसके दिमाग में परेशान कर रही थी। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल ही अप्रोच्ड जनरल ब्रिजलॉफ। वो क्या करता है? अब उसमें इंटरवल होता है ना, मध्यांत होता है उस नाटक में, बीच में वो ब्रेक आता है, और ब्रेक में क्या करता है? जनरल ब्रिजलाफ के पास जाता है। एंड मर्मर्ड, मर्मर्ड का अर्थ होता है बड़बड़ाता है, थोड़ा सा फुसफुसाता है उनके सामने। क्या कहता है? आई स्निच्ड ऑन योर एक्सीलेंसी, एक्सक्यूज मी, महामहिम मैं आपके ऊपर छींक दिया, मुझे माफ कर दो। यू सी आई डिड नॉट, आपने देखा कि आई डिड नॉट यानी कि डू इट, मैं ऐसा करना नहीं चाहता था। ठीक है, देख रहे हैं आप ये बिल्कुल कैसा चेहरा है अपना जो इवान चरवाई का जैसा, और यहाँ पर ये पिक्चर लाए हम आपके लिए। ओपेरा हाउस ऐसा होता है, ओपेरा हाउस में इस प्रकार की सीट होती है, सामने ये जो है ना, यहाँ पे नाटक की जाती है, रंगमंच की तरह नाटक की जाती है, और सब जगह लोग बैठकर देखते हैं। तो इसी जगह पर इवान चरवाई का बैठा था, और वहां जनरल ब्रिजलाफ के ऊपर छींक दिया था। अब क्या होता है? ओ इनफ ऑफ दैट, जनरल ब्रिजलाफ कहते हैं कि ये बहुत हो चुका। आई हैड ऑलरेडी फॉरगेटन अबाउट इट एंड यू कीप ऑन एट द सेम थिंग, मैं इसे बहुत पहले ही भूल गया हूँ और तुम उसी चीज को पकड़े हुए हो। सेड द जनरल इम्पेशेंसली, ट्विचिंग हिज लोअर लिप। इम्पेशेंटली का अर्थ होता है बहुत ही अधीर होकर, मतलब बहुत ही अपना नियंत्रण खोते हुए। ट्विचिंग, ट्विचिंग यानी अपने होठों को काटते हुए, होठों को ऐंठते हुए बोल रहे थे कि मैं इस चीज को भूल चुका हूँ और तुम अभी भी उसके ऊपर ही अटके हुए हो।
अभी उसको भूल जाओ, मैंने तो तुमको माफ कर दिया। He says he has forgotten it, but there is malice in his eyes, thought चरवाईकॉफ। अब चरवाईकॉफ जो है वो यही सोच रहा था कि इन्होंने तो कहा कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया, लेकिन इनकी आंखों में तो अभी भी दुर्भावना, गुस्सा दिख रहा है। ग्लांसिंग एट द जनरल सस्पियसली, सस्पियसली यानी कि बड़ी संदेह में जनरल को देखते हुए अपने आप से चरवाईकॉफ कह रहा था कि इन्होंने मेरे को माफ नहीं किया, इनकी आंखों में तो गुस्सा है। ही वॉन्ट इवन स्पीक, ये अभी मेरे से कुछ नहीं बोलेंगे। आई मस्ट एक्सप्लेन दैट आई डिड नॉट मीन इट, मुझे इनको एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। दैट स्नीजिंग इज ए लॉ ऑफ नेचर, छींकना तो प्रकृति का नियम है। और एल्स ही माइट थिंक आई वाज स्पिटिंग, ऐसा ना हो कि वे सोच ले कि मैं उनके ऊपर थूक रहा था। इफ ही डज नॉट थिंक सो नाउ ही विल लेटर, और यदि वो अभी ऐसा नहीं सोचते हैं तो हो सकता है बाद में सोच ले। यानी कि चरवाही काफ के दिमाग में बहुत सारे विचार आ रहे थे। क्या विचार आ रहे थे? कि ऐसा ना, इन्होंने मेरे को माफ नहीं किया है, अभी भी इनकी आंखों में गुस्सा है, और ऐसा ना सोच ले कि मैं इनके ऊपर थूक रहा था, और हो सकता है कि ये अभी ना सोचे तो बाद में सोचेंगे। अब वो क्या करता है, घर आता है। ऑन रीचिंग होम, घर पहुंचकर चरवाई कफ टोल्ड हिज वाइफ अबाउट द इंसिडेंट, अपनी पत्नी को इस घटना के बारे में बताता है। सी वाज अलार्म एट फर्स्ट, सबसे पहले तो उसे अलार्म हो गया। अलार्म यानी कि उसने सोचा कि ये इनके बड़े अधिकारी के ऊपर चीख दिए है ना, इसलिए वो व्याकुल हो गई। बट व्हेन सी लर्न दैट ब्रिजलाव वाज नॉट हर हस्बैंड्स चीफ, सी फेल्ट रीएश्योर्ड, लेकिन जब उसने सुना कि ब्रिजलाव जो है उसके पति के बड़े अधिकारी नहीं है, यानी दूसरे विभाग के अधिकारी है, तो वो थोड़ी आश्वस्त हो गई। स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोजाइज, सी सैड, अब उसने अपने पति से कहा कि फिर भी तुम्हें जाना चाहिए और उनसे माफी मांगनी चाहिए। ही माइट थिंक यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, हो सकता है कि वो तुम्हारे बारे में सोचे कि तुमको समाज में रहना नहीं आता है। दैट्स जस्ट इट सैड चरवाईकाप, तो चरवाईकाप ने भी कहा कि हाँ ऐसे ही तो, आई हैव अपोलोजाइज्ड, मैंने उनसे माफी भी मांगी। बट ही एक्टेड सो क्यूरियसली, ही डिड नॉट से एनीथिंग सेंसिबल, लेकिन उन्होंने बहुत ही अजीब सा व्यवहार किया, मुझे कुछ भी सार्थक चीज नहीं बोली कि मैंने तुम्हें ठीक से माफ कर दिया कि नहीं किया, है ना, ऐसी बात उसने अपनी पत्नी से कही। बट देन देयर वाज नो टाइम फॉर कन्वर्सेशन, लेकिन हो सकता है कि उनके पास उस समय बात करने के लिए समय नहीं हो। अब चरवाई का अब है ना, उसकी हालत ऐसी हो चुकी थी, वो बुरी तरह से अंदर से बहुत ही व्याकुल था, चिंतित था। अगले दिन वो क्या करता है, द फॉलोइंग डे चरवाई काफ सेव्ड, अगले दिन चरवाई काफ सेव्ड करता है, यानी कि दाढ़ी बनाता है। वॉर हिज न्यू यूनिफॉर्म, अपनी नई यूनिफॉर्म पहनता है। वेंट टू ब्रिजलाव्स ऑफिस टू एक्सप्लेन थिंग्स टू हिम, और कहाँ पहुंच जाता है, ब्रिजलाव के ऑफिस पहुंच जाता है उसको एक्सप्लेन करने के लिए कि मेरे हाथ ये जो है गलती हो गई है। इन द जनरल्स रिसेप्शन रूम, अब जनरल का जो बहुत बड़ा अधिकारी था उसके रिसेप्शन रूम में देयर वाज ए लार्ज क्राउड ऑफ पेटिशनर्स, अपील करताओं की बहुत ज्यादा भीड़ थी। सिटिंग एट ए लार्ज टेबल इन द सेंटर ऑफ द रूम वाज द जनरल, और जनरल कहाँ पर बैठे हुए थे, बहुत बड़े कमरे में एक बहुत बड़ी टेबल लगी हुई थी, उसके बीचों बीच बैठे हुए थे। हु हैड ऑलरेडी बिगन हिज रिसेप्शन, और उन्होंने पहले ही अपनी रिसेप्शन शुरू कर दी थी, यानी कि उनकी जो कार्य का संचालन था वो शुरू कर दिया था। आफ्टर ही हैड इंट्रोगेटेड सेवरल ऑफ द पेटिशनर, अब वो बहुत सारे पेटिशनर अपीलकर्ताओं की बात सुनने के बाद द जनरल राइज्ड हिज आईज टू चरवाईकाफ, अब जनरल की आंखें किसके ऊपर पड़ती है, निगाह किसके ऊपर पड़ती है, चरवाईकाफ के ऊपर पड़ती है। ठीक है, यानी चरवाईकाफ से वो डील करना चाहते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। आज हमने देखा कि चरवाई का एक बहुत बड़ी दुविधा में है, जनरल ब्रिजलाव के ऊपर छींक देता है, उसके दिमाग से वो बात निकलती नहीं, जनरल ने उसको माफ कर दिया है। अब अगले वीडियो में हम इसके आगे बढ़ेंगे। तब तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को देखिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, है ना। ओके, जो समझ में नहीं आता है वो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। थैंक यू।